हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अनदर व्लॉग। तो बॉयज़, आज का जो व्लॉग है वो स्पेशल इस टोयोटा जनाब यारस के ऊपर होने वाला है। ये बड़ा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। आज मैं इसको आपको बताऊंगा कि जनाब टोयोटा जो यारस है, जो 2018 से लेकर अभी तक चल रही है, 19 से लेके, इसमें जनाब एक कंपनी फॉल्ट है। फॉल्ट पता क्या है? इस गाड़ी का जो टेंशन होता है ना, टेंशनर यानी कि जो फैन बेल्ट को जो टाइट करता है, लूज़ करता है, वो जनाब नाइज करता है इसका। तो जनाब अभी ये जो गाड़ी मैं आपको दिखा बॉयज़, ये वो गाड़ी जनाब टोयोटा यारस, ये जनाब इसका CVT वाला वेरिएंट है। तो इसमें जो प्रॉब्लम है वो जनाब इसकी टेंशन जो नाइज़ करती है बहुत ज़्यादा। तो हम जनाब गए टोयोटा जनाब गुजरात वालों के पास, उनको जब गाड़ी जाके दिखाई तो उन्होंने जनाब कहा जी कि आप गाड़ी में जनाब टेंशन की बात है, तो ये जो है ये वारंटी में क्लेम हो जाएगा। तो फाइनली जनाब आज हमें कॉल आ गई है टोयोटा वालों से कि जनाब अपनी गाड़ी ले आएँ, और जनाब उसको आज हम लेके जा रहे हैं उनके पास। वो जाके दिखाते हैं आपको कि मतलब वो टेंशन कौन सा होता है। वैसे जो मैंने प्राइस चेक की थी इंटरनेट पे, वो जनाब इसकी है तकरीबन अराउंड अबाउट 55K। तो वारंटी क्लेम हो रही है जनाब फ्री में, और क्या चाहिए। लेकिन यार कंपनी वालों को ये एहसास होना चाहिए, अगर ये फॉल्ट पहले ही ना देते तो क्या मतलब सही ना था यार। अभी उन्होंने फॉल्ट दिया है, दोबारा जनाब लोगों को बुला के वारंटी क्लेम हो रहे हैं। जिन लोगों को नहीं पता उनकी गाड़ी में चल ही रही है ना। लेकिन फाइनली हमें तो पता चल गया, हमने जनाब उनसे बात की, वो कहते हैं जनाब आपकी गाड़ी की वारंटी क्लेम हो जाएगी। तो बस चलते हैं, फिर दिखाते हैं सारा आपको सीन। और आज का जो वेदर है वो आप लोग देख सकते हैं जनाब, बड़ा ही ज़बरदस्त वेदर है आज ज़बरदस्त पूरा मौसम बना हुआ है। लेकिन आज हम जा रहे हैं टोयोटा वालों के पास। वैसे जो वेदर है ये है मरी जाने वाला, लेकिन हम जा रहे हैं अपनी गाड़ी को लेके इसकी मेंटेनेंस करवाने। तो बाकी किसी दिखाते हैं आपको रास्ते में। ये कि जनाब फाइनली मैं जनाब टोयोटा गुजरात पे आ गया हूँ, बस एंटर हो रहे हैं। और आई होप कि जनाब जल्दी हमारा काम हो जाए। तो देखते हैं जनाब क्या सीन है, दिखाते हैं आपको सारा सीन हो। बॉयज़ फाइनली जनाब हमारा वो टेंशन आ गया नया, तो वो फिट करने लगे। ये पुराना टेंशनर है, तो इसकी सारी नॉइज़ थी। तो जनाब ये फ्री में क्लेम कर रहे हैं, वारंटी क्लेम हो रहा है। लेकिन यार ये पहले जो ये पार्ट्स अगर पहले चेंज कर देते तो फिर ये हमें नौबत ना आती। लेकिन कोई बात नहीं, अभी हो रहा है। बाकी जनाब ये यारस में कॉमन फॉल्ट है, तो जिसके पास भी यारस है वो जनाब इसको जाके टोयोटा वालों से रिप्लेस करवा सकता है अगर गाड़ी वारंटी में है। फाइनली जनाब ये पार्ट है, इसको कहते हैं टेंशनर। ये जनाब इस गाड़ी में लगा होता है, इसकी वॉइस थी। तो जनाब फाइनली ये आ गया है, रिप्लेस करने लगे हैं फ्री में। तो बड़ी मेहरबानी जनाब टोयोटा वालों की, इन्होंने जनाब हमें ये फ्री में रिप्लेस कर दिया। लेकिन टाइम बड़ा लगा, बड़ा वेट कराया इन्होंने। गाड़ी का सीन ये है कि जनाब गाड़ी का काम फाइनली हो गया, गाड़ी पार्क कर ली है। तो बस अभी आ गए जनाब कुछ खाने पीने। टाइम आप लोग देख सकते हैं जनाब तकरीबन 4 हो गए हैं। बस वेट कर रहे हैं, खाना आता है फिर खाना खा के जाते हैं घर, दिखाते हैं बाकी का सीन आपको सारा। वाइज फाइनली जनाब गाड़ी ओके हो गई है, जो नाइज़ आ रही थी वो जनाब ख़त्म हो गई है। तो सुकून का जनाब सांस आ गया फाइनली। बस आज के जो व्लॉग था वो यही था कि आप लोग जिसके पास गाड़ी है टोयोटा यारस, वो जाके जनाब अपनी वारंटी क्लेम कराएं और अपनी गाड़ी को जनाब सही कराएं। मिलते हैं फिर आपसे नेक्स्ट व्लॉग, तब तक के लिए फिर अल्लाह हाफिज़।